नमस्कार दोस्तों, यदि गाड़ी में फ्रंट साइड से आवाज़ आ रही है, रफ रोड पे या फिर गदगी में जाने पे आवाज़ आ रही है, तो ये पार्ट होता है, इसे बोलते हैं शॉकर के माउंट। हो सकता है इसमें प्ले आ रही हो, लगभग 50% चांस ये होती है कि इसमें प्ले आ जाती है। अब ये डलता कहाँ पे वो आपको दिखाते हैं एक बार। ये शॉकर के ऊपर ऊपर वाले हिस्से पे लगता है, ये शॉकर खोल के पूरा डलता है ये। और ये मालूम कैसे पड़ेगा कि ख़राब है, यहाँ पे प्ले आ जाती है जब गाड़ी नीचे ज़मीन पे होगी तो प्ले आ जाती है।